اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم میرے بچوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی رب زدنی علما رب زدنی علما رب زدنی علما اللہم انی اسألک علما نافعا ورزقا طیبا وعملا متقبلا اللهم علمني الكتاب والحساب اللهم ذكرني منه ما نسيت وعلمني منه ما جهلت اللهم خذ بيدي میرے بچوں آج ہم لوگ میتھمیٹکس نائنتھ کلاس چیپٹر نمبر ون کا لیکچر نمبر 14 اسٹارٹ کرنے جا رہے ہیں اور پریویس لیکچرز میں ہم لوگوں نے ایکسرسائز نمبر 1.3 کی تھیوری کو اسٹارٹ کیا تھا اور اس سے ریلیٹڈ بہت سارے کانسیپٹس کو ہم ڈسکس کر رہے تھے سو میں تھوڑا سا ریکال دوں گا پیچھے سے اینڈ دین پھر ہم لوگ آگے چلیں گے. ٹائپس آف میٹریسز کو ہم نے ختم کیا تھا, نیکسٹ ہم نے آپریشنز آن میٹریسز کو شروع کیا تھا, کچھ یاد آیا؟ تو یہ میں نے آپ کو کموٹیٹیو لا آف ایڈیشن آف میٹریسز سمجھایا تھا اور یہ بھی بتایا تھا کہ دو میٹریسز جو ہیں وہ کب ایڈ ہو سکتے ہیں, کیا کنڈیشن ہے. تو کنڈیشن کیا تھی؟ ہاں جی, دو میٹریسز کا جب آرڈر سیم ہوگا تو میٹریسز ایڈ ہو سکتے ہیں. جب بھی دو میٹریسز کا آرڈر سیم ہوگا دونوں کے دونوں میٹریسز ایڈ ہو سکتے ہیں. اگر میٹریسز کا آرڈر سیم نہیں ہے تو میٹریسز ایڈ نہیں ہو سکتے. یہ آپریشن ہم نے شروع کیا تھا اور یہی کنڈیشن کس کے لیے؟ سبٹریکشن کے لیے. یہی کنڈیشن کس کے لیے؟ کہ دو میٹریسز کب سبٹریکٹ ہو سکتے ہیں؟ جب ان دونوں کا آرڈر سیم ہوگا. ٹھیک ہے, تو پھر میں نے آپ کو دو میٹریسز ایڈ کر کے دکھائے, اے پلس بی, بی پلس اے ہم لوگوں نے کیا. پھر ہم نے یہ بھی پروف کیا کہ اے پلس بی, بی پلس اے کے برابر ہوتا ہے اور اس لا کو کہتے ہیں کموٹیٹیو لا آف ایڈیشن آف میٹریسز. کون سا لا؟ کموٹیٹیو لا آف ایڈیشن آف میٹریسز. اس کا مطلب کیا ہے؟ کہ آرڈر ہیو نو امپورٹینس ان ایڈنگ دا میٹریسز. آپ چاہے اے کو بی میں ایڈ کر لیں یا بی کو اے میں ایڈ کر لیں, دونوں کا ریزلٹ سیم آتا ہے. آرڈر از ان میٹیریل ان ایڈنگ دا میٹریسز. اوکے, اس کے بعد حضور والا میں نے آپ کو سبٹریکٹ کرنا سکھایا میٹریسز کو, ایک میٹرکس کو دوسرے میٹرکس سے سبٹریکٹ کیسے کرتے ہیں, بی مائنس سے نکالنا میں نے آپ کو سکھایا. اور اس کا طریقہ کار کیا تھا کہ بیچ میں سائن ڈالنا آپ نے. کیا ڈالنا آپ نے؟ اب وہ سائن کیسے ڈالنا, آئیے ذرا ہم دیکھتے ہیں. بی مائنس سے میں دوبارہ سے آپ کو ایک چھوٹی سی ایگزامپل کروا دیتا ہوں. اگر میرے پاس ایک میٹرکس اے ہے اور وہ ہے 1, 2, 9, -1, دوسرا میٹرکس میرے پاس بی ہے 0, -1, -3, 5, اور مجھ سے کہا جاتا ہے کہ اے مائنس بی جو ہے وہ فائنڈ کریں, تو کیا کریں گے؟ سولوشن لکھیں گے. ٹھیک ہے بچوں, اے مائنس بی لکھیں گے, اس میٹرکس اے کی ویلیو پکڑیں گے اور یہاں ڈال دیں گے. اے کی ویلیو 1, 2, 9, -1. بیچ میں بیٹا دیکھیں سائن کس چیز کا؟ مائنس کا. جو یہاں لکھا ہوا آپ نے یہاں کرنا ہے, مائنس ڈالا, بی کی ویلیو ڈال دیں گے. بی کی کیا ویلیو ہے؟ 0, -1, 5, -3. اے مائنس بی, اب کیا آئے گا؟ 1, -0, 1, -0. پھر میں نے بتایا تھا میچنگ پوزیشن ایلیمنٹس کو ایک دوسرے کے ساتھ آپ نے آپریٹ کرنا ہے, تو 2, -1 بریکٹ کے اندر آئے گا. پھر 9, -5, پھر -1, -3. کلیئر ہو گیا؟ اب ہم لوگ کیا کریں گے؟ بریکٹس کو اوپن کریں گے ود دا ہیلپ آف سائنس. اور میں نے آپ کو بتایا تھا جب بریکٹ کے باہر سائن نیگیٹو ہو تو اندر کے سائن چینج ہوتے ہیں, اور اگر باہر پلس کا سائن ہو تو کوئی سائن چینج نہیں ہوتا. تو آئیے ذرا اس کو بھی سالو کرتے ہیں. اب دیکھیے, اے مائنس بی ایز اٹ از میں نے لکھا از ایکول ٹو, دیکھیں بیٹا اس کے باہر کوئی سائن نہیں ہے تو یہ 1 ایز اٹ از آ جائے گا. مائنس 0, زیرو کا کوئی سائن ہی نہیں ہوتا تو زیرو زیرو ہی رہے گا. ٹھیک ہے, آگے کیا؟ 2 آئے گا
अब माइनस अंदर जाके वन का साइन चेंज करेगा, टू प्लस वन, फिर क्या आएगा नाइन, अब फाइव प्लस था माइनस हो जाएगा, माइनस वन एज इट इज आएगा, इसके बाद साइन कोई नहीं, इसलिए ये चेंज नहीं होगा, ये माइनस उसको चेंज करेगा प्लस थ्री हो जाएगा। यहाँ किसी को मसला हो, ए माइनस बी इज इक्वल टू वन माइनस जीरो इज वन, टू प्लस वन इज थ्री, नाइन माइनस फाइव इज फोर। अब एक बात ये भी बता दूं, जब दोनों का साइन डिफरेंट हो ना तो बड़े से छोटे को माइनस करता है, ये मैं पहले भी आपको समझा चुका हूँ। तो थ्री में से वन का आंसर कितना आ गया, तो बड़े का साइन आएगा और टू आ जाएगा, ये बेटा आपका ए माइनस बी। सिमिलरली आप बी माइनस ए निकाल सकते हैं, तो ये काम हम पीछे कर चुके हैं। क्लियर हुआ? दिस वॉज द वर्क दैट वी हैव डन। अब ये बी माइनस ए मैंने फाइंड करवाया था आपको, फिर हमने उसके साइंस भी चेंज किए, ठीक है, और हमने देखा कि ए माइनस बी नेगेटिव है, बी माइनस ए के बराबर आता है। फिर हमने मल्टीप्लीकेशन ऑफ ए मैट्रिक्स बाय ए रियल नंबर को देखा, या उसको स्केलर भी कहते हैं। तो फाइंड, जैसे ये लिखना फाइंड टू है, वेर ए इज दिस, तो हमने क्या करना, टू ए लिखना, टू डाल देना साथ आगे मैट्रिक्स डाल देना और टू को अंदर सबसे मल्टीप्लाई करना, और ये हमने फिर ये काम इस तरह चलाया था। और उसको मैंने कहा था असल में ये चीज़ टू ए का मतलब है दो दफ़ा ऐड हो रहा है, तो हमने ए की वैल्यूज पुट की, लेकिन अब हमने ये लॉन्ग प्रोसेस के साथ पीछे नहीं जाना, हमने शॉर्ट प्रोसेस ही करना है। क्लियर हुआ? अब फाइव ए का क्या मतलब, अब ए को पांच दफ़ा ऐड करना, अब पांच दफ़ा ए लिखूं फिर ऐड करूं तो बहुत लंबा, बहुत लेंथी प्रोसेस हो जाता है, तो हमने क्या करना है, सिर्फ फाइव को जाके हर एंट्री से मल्टीप्लाई कर देना। बात समझ आई नहीं आई? फिर बेटा मैंने आपको माइनस थ्री डिवाइडेड बाई टू ए फाइंड करवाया, और याद है आपको, ये नहीं याद, ये सारा कुछ हमने किया। फिर हमने देखा कि अगर दो सेम साइंस आपस में मल्टीप्लाई हों तो पॉजिटिव साइन आता है, दो अपोजिट साइंस आपस में मल्टीप्लाई हों तो आंसर नेगेटिव आता है। डिफरेंट साइंस मल्टीपल आंसर डिफरेंस में आएगा, ठीक है। और फिर मैंने रूल्स फॉर एडिशन भी बताए थे कि बड़े से छोटे को माइनस करना है, ठीक है, और साइन बड़े का आएगा, याद आया नहीं है? तो ये सारी बातें हम लोग डिस्कस कर चुके हैं। अब माइनस टू फाइंड करने का क्या मतलब है कि आपने मैट्रिक्स की हर एंट्री को माइनस टू से मल्टीप्लाई कर देना, याद आया जी? फिर अब ये क्वेश्चन आपकी एक्सरसाइज का क्वेश्चन था कि ए प्लस वन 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 आपने फाइंड करना है, तो हमने क्या किया था कि जो मैट्रिक्स ए है इसकी वैल्यूज इंसर्ट की थी इसके अंदर। अगर मैं आपको एक्सरसाइज दिखा दूं, ये क्वेश्चन नंबर थ्री देख रहे हैं, ए ये है, बी ये है, सी ये है, डी ये है, और फाइंड क्या करना है, ए प्लस वन वन। अब ए की वैल्यू क्या, माइनस वन टू टू वन, ये देखें ए की जगह पे उसकी वैल्यू पुट की, पहले ए आ रहा था पहले उसकी वैल्यू पुट की, ये सॉल्यूशन लिखा, ठीक है, फिर प्लस डाला एज इट इज और वन वन यहाँ डाल दिया। अब आपको पता मैट्रिसेस को ऐड करने में मैचिंग पोजीशन एलिमेंट्स को हमें ऐड करना पड़ता है और नया मैट्रिक्स बन जाएगा, याद है नहीं? तो हमने क्या लिखना, माइनस वन प्लस वन, टू प्लस वन, टू प्लस वन, वन प्लस वन, फिर ब्रैकेट्स ओपन करनी है और इनको ऐड कर देना, हमारे पास रिजल्ट आ जाएगा। इशू फिर 13 लेक्चर में मैंने आपको एसोसिएटिव लॉ समझाया था कि एसोसिएटिव लॉ का क्या मतलब है, व्हाट इज मेंट बाय एसोसिएटिव लॉ। तो एसोसिएटिव लॉ हमें ये बताता है कि अगर आप दो से ज़्यादा मैट्रिसेस को अगर एट ए टाइम आप ऐड करते हैं तो उसका तरीका कार क्या है, उसका लाहा अमल क्या है। समझ आया या नहीं आया? तो जुरे वाला आपने पहले लेफ्ट हैंड साइड पकड़नी है, ब्रैकेट लगानी है, ए की वैल्यू प्लस बी की वैल्यू ब्रैकेट क्लोज कर देनी है और फिर सी की वैल्यू इंसर्ट कर देनी है। और मैंने बताया था कि जो मैट्रिसेस ब्रैकेट के अंदर आएंगे उन्हें पहले सॉल्व करेंगे, तो हमें इन दोनों को ऐड करना शुरू किया, ब्रैकेट रिमूव हो जाएगी, समझ आया? फिर उसके बाद जो इन दोनों का रिजल्ट आएगा हम उसको तीसरे मैट्रिक्स के साथ ऐड कर देंगे। सिमिलरली अब हम लोग राइट हैंड साइड पकड़ेंगे और वैसे ही वैल्यूज इंसर्ट करेंगे, पहले ब्रैकेट के अंदर वाले मैट्रिसेस को ऐड करेंगे और जो रिजल्ट आएगा उसको बाहर वाले मैट्रिक्स के साथ ऐड करके हम लोग फ्रॉम इक्वेशन नंबर वन एंड टू ये बात साबित करेंगे कि दोनों इक्वल हैं, एसोसिएटिव लॉ हमने वेरीफाई कर लिया। फिर मैंने आपको एक चीज़ बताई थी कि बेटा नंबर्स की दुनिया में या रियल नंबर्स में हमारे पास एक ऐसा नंबर एग्जिस्ट करता है जिसको हम किसी भी नंबर में ऐड करें तो नंबर पे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। मिसाल के तौर पर मेरे पास 50 है, अब मैं इसमें क्या ऐड करूं कि मुझे आंसर वापस 50 मिल जाए, जीरो। तो ये जो जीरो है इसको हम कहते हैं एडिटिव आइडेंटिटी एलिमेंट। ये एलिमेंट हर नंबर की आइडेंटिटी में ऐड हो रहा होता है,
ठीक है, आप इसे साथ लिखें या आप 50 लिखें या 50 प्लस 0 लिखें, दीज टू स्टेटमेंट्स हैव द सेम मीनिंग। बात समझ आई नहीं है? तो इसी तरह मैट्रिसेस की दुनिया में भी कोई मैट्रिक्स होगा ना, जिसको हम किसी भी मैट्रिक्स में ऐड करेंगे तो मैट्रिक्स में कोई फर्क नहीं पड़ेगा। फॉर एग्जांपल 1 2 9 0, क्लियर हो गया? अब इसमें मैं कौन सा मैट्रिक्स ऐड करूं कि मुझे वापस यही मैट्रिक्स मिल जाए? किस ऑर्डर का नल मैट्रिक्स? 2 by 2 का एक नल मैट्रिक्स हमें ऐड करना पड़ेगा जो कि 0 0 0 0। तो ये इस मैट्रिक्स की एडिटिव आइडेंटिटी है, इसे एडिटिव आइडेंटिटी मैट्रिक्स या नल मैट्रिक्स कहते हैं। समझ आया नहीं? तो ये मैंने आपको, ये एडिटिव आइडेंटिटी मैट्रिक्स, अगर मैट्रिक्स का ऑर्डर 1 by 2 है तो आइडेंटिटी भी किस ऑर्डर की होगी? 1 by 2 की होगी। समझ आ गया? फिर बेटा हमने एडिटिव इनवर्स ऑफ ए मैट्रिक्स की बात की थी, तो पहले हमने नंबर्स की दुनिया से इस चीज़ को समझा कि अगर मेरे पास 10 है तो मैं इसमें क्या ऐड करूं कि मुझे आंसर 0 मिल जाए। वो कौन सा नंबर है जिसको 10 में ऐड करने से आंसर 0 मिल जाएगा? बोलिए, -10। मेरी जेब में 10 रुपए हैं तो मैं चाहता हूँ जेब खाली हो जाए, तो फिर माइनस कर लो, निकाल लो बाहर। समझ आया नहीं? इसी तरह मैट्रिसेस की दुनिया में अगर हम ये चाहते हैं कि हमें पता चल जाए कि इस मैट्रिक्स को अगर मैंने नल मैट्रिक्स बनाना है तो क्या ऐड करूं इसके अंदर, तो वो मैट्रिक्स क्या कहलाएगा? वो उसका एडिटिव इनवर्स कहलाएगा। मेरी कुछ बात समझ आ रही है? नहीं आ रही? इसकी मैंने आपको एग्जाम्पल्स इस लेक्चर से दी थी और दिखाई भी थी। ये मैंने मल्टीप्लीकेशन ऑफ ए मैट्रिक्स विद ए स्केलर आपको सिखाई थी यहाँ पे, और उसके बाद एसोसिएटिव लॉ मैंने आपको समझाया था, और उसको समझाने के बाद मैंने आपको एडिटिव आइडेंटिटी मैट्रिक्स समझाया था। आइडेंटिटी, एडिटिव आइडेंटिटी मैट्रिक्स वो मैट्रिक्स जो आपके मैट्रिक्स को चेंज नहीं करेगा, एज इट इज़ रहने देगा ऐड करने के बाद। क्लियर हुआ नहीं हुआ? फिर एडिटिव इनवर्स की मैंने बात की थी, कुछ याद आ रहा नहीं आ रहा? तो मैंने कहा था ये जो मैट्रिक्स बी है मैं इसमें ऐड करूँगा आंसर क्या आ जाएगा नल मैट्रिक्स, तो बी क्या होगा? तो जवाब मिला बी जो है वो क्या होगा? -2 + 9 0 - 10। साइन चेंज करने है ना, तो मैंने क्या किया था? मैंने कहा था वो कौन सा मैट्रिक्स है जिसको मैं इसमें ऐड करूं तो मुझे आंसर नल मैट्रिक्स मिल जाए, तो मैंने इसको पकड़ा उधर लेगा, उधर जाके इसका साइन क्या होगा? चेंज होगा, माइनस हो गया। अब मैंने वही सब्ट्रैक्ट किया इसको इसमें से, तो साइंस चेंज हुए एंड देन एट द लास्ट मुझे क्या मैट्रिक्स मिल गया? -2 9 0 - 10। ऐसा ही है, और मैट्रिक्स बताते खुद क्या था? 2 - 9 0 - 10। तो ये क्या होगा? ये बी है, ये ए का नेगेटिव है असल में। कुछ बात समझ आई? सिमिलरली फिर ये देखें, अब ए है तो उसमें किसको ऐड करूं आंसर नल मैट्रिक्स मिल जाए, तो ए में ए के नेगेटिव को ऐड करें। तो आप चाहे कहते हैं नेगेटिव ऑफ है या एडिटिव इनवर्स ऑफ है, दोनों का मतलब क्या? सेम है, ठीक है? यहाँ तक किसी को मसला हो? अब मेरे पास एक मैट्रिक्स है, गौर से सुनिए, एफ ये मैट्रिक्स है, और कह दिया जाए फाइंड एडिटिव इनवर्स ऑफ एफ या नेगेटिव ऑफ है, तो कैसे शुरू करेंगे? सोल्यूशन डालेंगे और नेगेटिव ऑफ एफ इज इक्वल टू नेगेटिव ऑफ स्क्वेयर रूट 3 9 0 - स्क्वेयर रूट 2। अब बेटा ये माइनस का साइन अंदर जाएगा, ठीक है? नेगेटिव ऑफ एफ एज इट इज रहेगा, इसको एज इट इज रखना, साथ चलाते रहना, और ये माइनस अंदर जाके सबके साइन चेंज करेगा, तो ये क्या आ जाएगा यहाँ पे? माइनस बाहर लगाऊंगा अंदर लगाऊंगा? बाहर लगाना है, ठीक है? लेफ्ट साइड पे नेगेटिव स्क्वेयर रूट 3 आगे -9 जीरो का साइन नहीं चेंज होता, स्क्वेयर रूट ऑफ 2। ये एडिटिव इनवर्स है किसका? इस एफ का। समझ आ गया? एंड दिस इज योर रिजल्ट प्रॉब्लम। सो इस तरह के क्वेश्चंस भी आपसे पूछे जा सकते हैं। अब आप इन दोनों को ऐड करेंगे तो आपको रिजल्ट में क्या मिलेगा? नल मैट्रिक्स स्क्वेयर रूट 3 प्लस माइनस स्क्वेयर रूट ऑफ 3 दोनों कैंसिल हो जाएंगे, आंसर 0 आ जाएगा। प्रॉब्लम किसी को? द नेक्स्ट इज, ये क्वेश्चन हमने कर लिया, ठीक है? अब हम लोग ज़रा एक्सरसाइज को देखते हैं और मज़ीद क्वेश्चंस को सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। अब ये पहला सवाल था, विच ऑफ द फॉलोइंग मैट्रिसेस आर कॉन्फर्मेबल फॉर एडिशन। तो आपने ये देखना है कौन कौन से मैट्रिसेस आपस में ऐड हो सकते हैं। ए और बी ऐड नहीं हो सकते, ऑर्डर सेम नहीं है। ए और सी ऐड हो सकते हैं, ऑर्डर सेम नहीं है। ए और डी ऐड हो सकते हैं, क्यों? ए और ई, ए एंड ई आर कॉन्फर्मेबल फॉर
addition. A और F add? नहीं. हो सकते हैं? नहीं हो सकते. Because the order is not same. अब B और C add हो सकते हैं? Order same. B और D add हो सकते हैं? हो सकते हैं. Because the order is same. ठीक है? क्या B और E add हो सकते हैं? B और F add हो सकते हैं? तो B और बेटा D add हो सकते हैं. C और D? नहीं हो सकते. C और E? नहीं. C और F? हो सकते हैं. So ये आपका conclusion और आपने लिख देना है इसको कि हाँ ये confirmable for addition. Find the additive inverse of the following matrices. अब additive inverse किस किस को निकालना नहीं आता? अभी मैंने सिखाया कि सिर्फ इनके साइंस चेंज करने हैं. ठीक है? साइंस माइनस टू माइनस फोर प्लस टू माइनस वन आ जाएगा. सिमिलरली इसके भी इसके भी इसके भी इसके भी. और ये एफ क्या करेंगे? बाहर के साइंस चेंज करेंगे. ठीक है? बिल्कुल. जब मैंने अभी कराया अभी लास्ट पे आपको. अभी जरा तीसरा सवाल देखें. आपको ए दे दिया गया, बी दे दिया गया, सी दे दिया गया, डी दे दिया गया और कहा गया देन फाइंड. फिर आप मालूम करें किसको? इसको. ये तो मैंने करवा दिया ना. अब दूसरा सवाल देखें आप. ये पहले सवाल का सॉल्यूशन है कि ए लिखा प्लस ये मैट्रिक्स लिखा और ए की वैल्यू पुट कर दी और साथ वन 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 लिख दिया. फिर क्या करना है? इन दोनों को ऐड करना है. माइनस वन प्लस वन, टू प्लस वन, टू प्लस वन, वन प्लस वन किया. अब ब्रैकेट्स ओपन कर दी. माइनस वन प्लस वन जीरो हो गया. ठीक है बेटा? टू प्लस वन थ्री हो गया, टू प्लस वन थ्री हो गया, वन प्लस वन टू हो गया. मसला किसी को? और ये चीज एज इट इज साथ चलाते आना है. ठीक है? आगे चलू. द नेक्स्ट इज, अब आपने बी प्लस माइनस टू और थ्री करना है. एक सवाल और देख लो, फायदा हो जाएगा. क्वेश्चन नंबर थ्री का पार्ट नंबर टू. पार्ट नंबर टू. बी प्लस, मैं सॉल्यूशन डाल रहा हूं डायरेक्ट. ठीक है? बी प्लस आगे कौन सा मैट्रिक्स है? माइनस टू थ्री. अब बच्चे जेन में बात आती है ये बी की क्या वैल्यू है. तो बेटा ये आपको किस क्वेश्चन में गिवन है? ये बी वन माइनस वन. तो आपने करना क्या है? इक्वल लिखना और बी की जगह पे डाल देना वन माइनस वन प्लस. ये बीच में प्लस है ना. और फिर आगे यही मैट्रिक्स जो लिखा हुआ है माइनस टू और थ्री. यहां किसी को मसला हो फिर बी एज इट इज आ जाएगा. माइनस टू थ्री इज इक्वल टू वन प्लस माइनस टू माइनस वन प्लस थ्री. क्लियर हो गया? बी प्लस माइनस टू थ्री क्या आ जाएगा? ब्रैकेट्स ओपन कर देंगे. वन माइनस टू, साइन चेंज नहीं होगा. माइनस वन प्लस थ्री. एनी प्रॉब्लम? सो बी प्लस माइनस टू थ्री इज इक्वल टू वन माइनस टू. अब देखो बड़े का साइन क्या? माइनस. तो बड़े का साइन आएगा और टू में से वन निकाल दो, आंसर कितना आ जाएगा? वन आ जाएगा. अब दोनों के साइन फिर डिफरेंट है तो बड़े का साइन आएगा, थ्री में से वन निकाल दो, आंसर पॉजिटिव टू आ जाएगा. एंड दिस इज द रिजल्ट. क्लियर हो गया? अब सिमिलरली अब आगे वाला क्वेश्चन देखें तो क्या करना है जी? सी प्लस माइनस टू वन थ्री. तो क्या करेंगे? सी की वैल्यू पुट करेंगे और सी की वैल्यू ये गिवन है आपको. ठीक है? क्वेश्चन नंबर थ्री का पार्ट नंबर थ्री. सी प्लस माइनस टू, बेटा ये है ना, माइनस टू वन थ्री. अब सी की क्या वैल्यू है? वन माइनस वन ये लिखी हुई है तीसरे क्वेश्चन में. सी की वैल्यू वन माइनस वन टू. बीच में क्या? प्लस. और फिर आगे क्या? माइनस टू वन और थ्री. सी प्लस माइनस टू वन एंड थ्री. क्या रिजल्ट आएगा? वन प्लस माइनस टू प्लस वन प्लस टू प्लस थ्री.
ब्रैकेट्स ओपन करेंगे, सो नो द रिजल्ट इज, ये एज इट इज नीचे आ जाएगा, बड़े का साइन आएगा माइनस वन, ये कैंसिल होकर आंसर जीरो आ जाएगा और दिस इज फाइव एंड दिस इज द आंसर. क्लियर हुआ? नो द नेक्स्ट क्वेश्चन इज डी प्लस जीरो वन जीरो टू जीरो वन, ये क्वेश्चन है आपका, क्वेश्चन नंबर थ्री पार्ट नंबर फोर. सॉल्यूशन करेंगे जी, डी प्लस जीरो वन जीरो, आगे क्या टू जीरो वन, नो व्हाट इज द वैल्यू ऑफ डी, वन टू थ्री वन टू थ्री टू, ओके. नौ जी ये तो डी की वैल्यू डाल दी, आगे क्या है प्लस, हाँ जी जीरो वन जीरो टू जीरो वन. नौ ये एज इट इज नीचे आ जाएगा, इक्वल का साइन वहां पे अपनी जगह पे, वन प्लस जीरो टू प्लस वन थ्री प्लस जीरो माइनस वन प्लस टू जीरो प्लस जीरो टू प्लस वन. क्लियर हो गया? अब ये चीज एज इट इज फिर नीचे आएगी, अब वन प्लस जीरो टू प्लस वन थ्री प्लस जीरो माइनस वन प्लस टू जीरो प्लस जीरो टू प्लस वन. नौ मैंने ऐड कर लिया, वन प्लस जीरो वन ही रहेगा. वन टू प्लस वन थ्री थ्री टू माइनस वन कितना आ गया वन जीरो फिर थ्री वन जीरो थ्री. सो दिस इज द रिजल्ट. अब आगे बच्चे पांचवा सवाल है टू ए फाइंड करना, फिर छठा सवाल है माइनस वन बी, मतलब नेगेटिव ऑफ बी आपने फाइंड करना, माइनस टू सी फाइंड करना, थ्री डी फाइंड करना, थ्री सी फाइंड करना. क्लियर हुआ? तो पहले पांचवा सवाल स्टार्ट करते हैं. क्वेश्चन नंबर थ्री का पार्ट नंबर सॉल्यूशन टू ए फाइंड करना है. टू लिखा ए लिखा, इक्वल लिख के टू की वैल्यू टू एज इट इज और ए की वैल्यू यहां डाल दें, माइनस वन टू टू वन टू ए एज इट इज टू मल्टीप्लाई माइनस वन टू मल्टीप्लाई टू माइनस टू फोर टू. दिस इज योर रिजल्ट. सिमिलरली अब अगर छठा सवाल करना है क्वेश्चन नंबर थ्री का छठा पार्ट, तो क्या जी माइनस वन मल्टीप्लाई बी, दिस इज द सिक्स्थ पार्ट, तो माइनस वन एज इट इज आएगा और b की वैल्यू हम इंसर्ट कर देंगे, वन माइनस वन. अब एक तो डायरेक्ट नजर आता कि जाके सिर्फ साइन ही चेंज करना है ना, तो माइनस वन मल्टीप्लाइड विद b विल बी इक्वल टू माइनस वन मल्टीप्लाई वन माइनस वन मल्टीप्लाई माइनस वन. सो नो द रिजल्ट विल बी नेगेटिव
अब ये साइन चेंज, दोनों का साइन डिफरेंट है ना, आंसर माइनस में आएगा, वन मल्टीप्लाई वन मल्टीप्लाई वन वन आ जाएगा, और नेगेटिव मल्टीप्लाई नेगेटिव आंसर पॉजिटिव होगा, वन मल्टीप्लाई वन प्लस वन आंसर आ जाएगा। तो ये असल में हमने क्या किया, बी का नेगेटिव निकाला, साइन चेंज किया। द नेक्स्ट क्वेश्चन इज माइनस टू सी, माइनस टू सी। सो क्वेश्चन नंबर थ्री, पार्ट नंबर सेवन, माइनस टू सी, माइनस टू एज इट इज, एंड नाउ द वैल्यू ऑफ सी इज वन माइनस वन टू, माइनस टू सी, माइनस टू मल्टीप्लाई वन, माइनस टू मल्टीप्लाई माइनस वन, माइनस टू मल्टीप्लाई टू। नो द रिजल्ट इज माइनस टू प्लस टू माइनस फोर, दिस इज द आंसर। द नेक्स्ट क्वेश्चन इज थ्री डी, सॉल्यूशन 3D, व्हाट इज द वैल्यू ऑफ D, 1 2 3 माइनस 1 0 2, 1 2 3 माइनस 1 0 2, क्लियर हो गया जी। अब क्या आ जाएगा, क्लियर हो गया। नो थ्री डी विल बी थ्री वन द थ्री, थ्री टू द सिक्स, थ्री थ्री द नाइन, थ्री सिक्स नाइन, माइनस थ्री जीरो सिक्स, क्लियर हुआ जी। नाउ द नेक्स्ट इज थ्री सी, क्वेश्चन नंबर नाइन, सॉल्यूशन थ्री सी, थ्री एज इट इज, एंड द वैल्यू ऑफ सी इज वन माइनस वन टू, थ्री मल्टीप्लाई वन, थ्री सी इज इक्वल टू थ्री माइनस थ्री एंड सिक्स, दिस इज द रिजल्ट। एनी कंफ्यूजन? नो, वी विल टॉक अबाउट द नेक्स्ट क्वेश्चन इन द नेक्स्ट लेक्चर। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद, जिंदाबाद।